क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि पास आती हुई ट्रेन का हॉर्न बहुत तीखा सुनाई देता है, लेकिन जैसे ही वो आपको पार करती है आवाज अचानक भारी हो जाती है। ड्राइवर हॉर्न नहीं बदल रहा है। इसके पीछे फिजिक्स का एक कमाल है जिसे डॉपलर इफेक्ट कहते हैं। जब ट्रेन हॉर्न बजाती हुई आपकी तरफ तेजी से बढ़ती है तो वो अपने ही साउंड वेव्स को आगे की तरफ दबा देती है। वेव्स पास होने से पिच तीखी हो जाती है, लेकिन जैसे ही ट्रेन आपको पार करते दूर जाती है साउंड वेव्स पीछे की तरफ खिंच जाती है। वेव्स दूर होने की वजह से आवाज तुरंत भारी और कम सुनाई देने लगती है। यही सेम चीज आपको एम्बुलेंस और तेज बाइक की आवाज में भी सुनाई देगी।